हरिओम, मेरा नाम सरिता, मैं योग मनसा से आज एक नई टिप के साथ मेरे पास बहुत सारे लोगों की प्रॉब्लम्स आ रही है। वो कह रहे हैं कि बहुत ज़्यादा कफ बन रहा है, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है, कुछ भी हम निगलने की कोशिश भी कर रहे हैं तो वो कफ उसको बार बार रोक रहा है। ऑल्दो वो स्टीम ले रहे हैं, बहुत सारी चीज़ें ले रहे हैं, तब भी किसी किसी को वो प्रॉब्लम अभी भी फेस करनी पड़ रही है। तो उसके लिए आपके लिए सबसे बड़ा बेनिफिट जो आपको देगा वो है गुड़। गुड़ आज की डेट में मैंने देखा है कि हर एक के घर में होता ही है, तो आप कोशिश कीजिए कि अपने पास गुड़ ज़रूर रखिए। गुड़ में एक्चुअली हमारे को प्रॉब्लम कब होती है? कफ की प्रॉब्लम तब होती है जब ये बार बार जब बनता है कफ हमारे, क्योंकि फास्फोरस की जब बॉडी में कमी होने लगती है तो बार बार कफ बनता है। तो गुड़ में हाई लेवल ऑफ फास्फोरस होता है, तो जब हम गुड़ खाते हैं तो फास्फोरस की जो कमी होती है वो हमारी पूरी होती है। गुड़ में आर्सेनिक एल्बम होता है, जिससे कि जो भी हमारे कफ या कोल्ड होता है उसके अंदर भी गुड़ को खाने से हमें बहुत बहुत ज़्यादा रिलैक्स मिलता है या बहुत आराम मिलता है। तो आप क्या कर सकते हैं, जैसे आपने खाना खाया तो 15 से 20 मिनट बाद अपने खाना खाने के बाद आप थोड़ा सा इतना छोटा सा कोई भी गुड़, जैसे कि मैं दिखा सकती हूँ आपको, ये मेरे पास गुड़ है, ये पतंजलि का गुड़ है, मैं यूज़ करती हूँ इस गुड़ को, बहुत ही अच्छा गुड़ है, बहुत अच्छी क्वालिटी का गुड़ लगा मुझे और मैं इसी को यूज़ करती हूँ। तो ये गुड़ भी आप ले सकते हैं, या जो भी आपको कहीं से भी अगर आपको लगता है कि अवेलेबल है तो गुड़ ले लीजिए और वो गुड़ का एक टुकड़ा आप अपने मुंह में रख लीजिए और उसको आराम से जैसे चूसते हैं तो उसको प्रॉपरली उसका रस जाने दीजिए अपने शरीर में। तो आप ये 2 से 3 बार गुड़ ले सकते हैं। ऑल्दो कुछ लोगों ने बोला कि हमें डायबिटीज़ है तो फिर हम कैसे लेते हैं, तो डायबिटीज़ में भी वो बहुत ऐसा कोई हर्ट नहीं करेगा, बहुत परेशानी नहीं होगी उससे। अब बहुत छोटा सा एक पीस भी लेंगे तो वो भी आपको बहुत बहुत बेनिफिट देगा। तो गुड़ को अपने खाने के बाद, जैसे कि लोगों को आदत है कुछ भी मीठा खाने की, तो इंस्टेड ऑफ कि आप कोई चॉकलेट खा रहे हो, कोई भी चीज़ खा रहे हो, बेटर है कि आप खाना खाने के बाद गुड़ खाइए। उससे तो आपका डाइजेशन बहुत सही रहेगा और जो भी कफ का जिनको भी प्रॉब्लम स्टार्ट हो गया है तो वो भी आपको उसमें भी बहुत रिलैक्सेशन मिलेगा। धन्यवाद।